हेलो चिल्ड्रन, आई एम राकेश। मैं आप लोगों को जीके पढ़ाने जा रहा हूँ। लुक एट द वाइट बोर्ड। एक्वाटिक एनिमल्स मीन्स जलीय जंतु, जो जीव जल में रहते हैं उन्हें एक्वाटिक एनिमल्स कहते हैं। एक्वाटिक एनिमल्स लिव इन वाटर, जो जीव जल में निवास करते हैं उन्हें एक्वाटिक एनिमल्स कहते हैं। टर्टल, TURTLE, टर्टल मीन्स कछुआ। डक, DUCK, डक, डक मीन्स बत्तख। डॉल्फिन, DOLPHIN, डॉल्फिन, डॉल्फिन मीन्स डॉल्फिन। हिप्पोपोटेमस, HIPPOPOTAMUS, हिप्पोपोटेमस मीन्स जलहस्ती या दरियाई घोड़ा। ब्लू व्हेल, BLUE, ब्लू व्हेल, WHALE, ब्लू व्हेल एक तरह का समुद्री मछली। क्रोकोडाइल, CROCODILE, क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल मीन्स मगर। ऑक्टोपस, OCTOPUS, ऑक्टोपस, ऑक्टोपस मीन्स ऑक्टोपस। तो ठीक है बच्चों, नेक्स्ट टाइम हम लोग मिलेंगे। बाय।